आज हम रीड करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 9 साउंड ऑफ सी एच एंड एस एच। आज हम ऐसे वर्ड्स को रीड करेंगे जिनकी साउंड जो है वो हमारी इसके अंदर स्पेलिंग जो है एस एच या सी एच होगी। जैसे हम पहले सी एच वर्ड देख लेते हैं, जिसे हम चेयर लिखते हैं CHAIR चेयर। इसको क्या पढ़ना है? चेयर, क्योंकि जब चेयर बोलते हैं इसमें क्या है CH। उसके बाद में ये क्या है CHESS चेस, CHEESE चीज, TORCH टॉर्च, PEACH पीच, BEACH बीच। उसके बाद में और वर्ड्स देखते हैं हम आगे। चिन, चेरी, रिच, चौक, टीच, चैट, चिक, पिच, चरम, रीच, चेक, चार्ज, स्टिच, चांस, लंच। इसके बाद आगे है चेस्ट, चिक, लंच, चॉकलेट और बंच। ये तो थी हमारी साउंड जो है CH। अब आगे हम देखते हैं SH वाले वर्ड्स। शिप, शर्ट, शॉप, फिश, डिश, ब्रश। उसके बाद मोर वर्ड्स में है शिप, सेल, शॉल, बुश, कैश, सीट, सेप, शार्प, पुश, डैश, शो, शेड, शॉर्ट, विश, फ्रेश, शेक, शोवर, शॉक, वॉश और ये लास्ट में क्या है क्रश। तो स्टूडेंट्स उसके बाद में आगे हम देखते हैं कि जो हमने किया है उसके अकॉर्डिंग उसकी कुछ एक्सरसाइज है वो सभी बच्चों ने करके देखनी है। मैच द नेम्स, ये नेम्स मैच करने हैं विद द करेक्ट पिक्चर्स। तो देखो फर्स्ट पे लिखा है चार्ट, तो चार्ट कहाँ है? ये यहाँ पे है, तो आप इसको पेंसिल से ऐसे मैच करना है चार्ट। उसके बाद में अगर भी आपको ऐसा लगता है बीच में वर्ड के अंडरस्टैंड नहीं हो रहा तो आप उसको छोड़ सकते हो। उसके बाद आप इसको छोड़ दो, कोई बात नहीं। अगर देखो चेन, इस पर सामने क्या लिखा हुआ है? चेन। उसके बाद ये क्या है? चॉकलेट। उसके बाद ये शूज और ये है हमारी शिप। उसका ये क्या बच गया लास्ट? सेल। क्या बच गया लास्ट में? सेल। तो उसके बाद में लास्ट हम देखते हैं कि बी पार्ट, फिल इन द ब्लैंक्स विद CH। तो फिल इन द ब्लैंक्स विद दी CH और SH। जैसे PEA इसमें क्या आएगा? CH, ठीक है। उसका ये बन जाएगा पीच। उसके बाद FISH, ये क्या बन जाएगा? फिश। और ये क्या हमारी चेस्ट, यहाँ पे आएगा CHOES, SCHESS, ये क्या बन जाएगा? चेस्ट। तो स्टूडेंट्स आज के लिए बस इतना ही। आप सभी बच्चों को क्या करना है कि इसके जो ये S जो CH स्टार्ट होते हैं वर्ड, जैसे चेयर से लेकर के और बंच तक, और उसके बाद में शिप से लेकर के और क्रश तक, ये सभी जो है अपने फेयर नोटबुक पर राइट करने हैं। उसके बाद में जो ये पार्ट A और पार्ट B जो है आप बच्चों के लिए बुक वर्क है, इसको पेंसिल की सहायता से अपने बुक के ऊपर राइट करना है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट लेसन के बारे में कल डिस्कस करेंगे। थैंक यू।